विरह का जल जात जीवन विरह का जल जात वेदना में जन्म करुणा में मिला आवास अश्रु चुनता दिवस इसका आश्रुगिन तीरात जीवन विरह का जल जात आसुओं का कोश उरद्रिग आश्रु की टकसाल तरल जल कण से बने घन साक्षणित मृदुगात जीवन विरह का जल जात आश्रु से मधु कण लुटाता आया हां मधु मास आश्रु की ही भाट बन आती करुण बर सात जीवन विरह का जल जात काल इसको दे गया पल आसुओं का हार पूछता इसकी कथा निश्वास ही मेवात जीवन विरह का जल जात जो तुम्हारा हो सके लीला कमल यह आज खिल उठे निरुपं तुम्हारी देख स्मित्ती का प्रात जीवन विरह का जल जात जीवन विरह का जल जात जिस प्रकार कमल जल में विक्सित होता है लेकिन जीवन परियंत उसका जल से मिलन नहीं हो पाता उसी प्रकार जीवात्मा परमात्मा से उत्पन है लेकिन परमात्मा से उसका मिलन नहीं हो पा रहा है यही भाव इन पंक्तियों में महादिवी वर्मा जी ने बहुत खुबसूरती से वेक्त किया है जिस प्रकार जल में कमल विक्सित होता है उस प्रकार मेरे हृदय में ब्या परने का कोई अंत नहीं मेरा दिन और रात आसु बहाने में ही बीथ जाता है उनका संपूर जीवन दुख का एक पुंज है हिरदय में आसु का खजाना है नेत्र भी आसु की टकसाल है टकसाल उस जगहें को कहते हैं जहां सिक्कों का निर्माण होता है तो महादिवे वर्मा जी कह रहे हैं कि मेरे नेत्र उस टकसाल की तरह है जहां निरंतर आसु का निर्माण होता रहता है मेरा शरीर रूपी बिरह कमल जल की बूदों से बने हलके बादल की भादी पल भर में विलीन हो जाते हैं बसंत आसु रूपी ओस की बूद बरसाता हुआ आया है बरसा की आसुओं की राशी दे जाती है दूसरे शब्दों में मेरे जीवन में केवल आसू ही आसू है, कवित्री का हरदय परमात्मा के बिना दुख पीड़ा तथा वेधनाओं में लीन है प्रस्तुत पंक्तियों में महादेवी जी का आशया रहा होगा, यदि मेरा प्रियतम जीवन की इस लीला मैं कमल को अपनी करुणा का सहारा प्रदान कर देता, तो निश्चित ही मेरा जीवन बिक्सित हो जाता मेरा जीवन बियोक का कमल है, काल के समय चक्र ने निरंतर बहने वाले आशुओं का हार दे गया है, वायू भी इसकी कथा पूछते हुए आहें भड़ती है, उसका जीवन करुणा से आप लावित है, पतन अपनी सहानी भूत प्रगट करता है हे प्रियतम, मेरे प्राणों को अपने प्रकास से भर दो, अर्थात यद इसे तुम्हारी आँखों का सहारा मिल जाए, यदिया तुम्हारी हसी की प्रभात किरुणों को पा जाए, तो हे अतुलनी, मेरा यह दुख का कमल रूपी जीवन खिल उठेगा कहने का आशय यह है कि कमल प्राता कालिन सूर के उदित होने पर खिलता है, प्रेमिका के जीवन रूपी कमल प्रियतम की क्रिपा पूर्ण, प्रेम आलिप्त, द्रिष्टी की मधुर और रमडिये छाया में खिलता है प्रतेग गीत कभी अपने निजी जीवन से प्राप्त, सुख, दुख, हर्ष, आनंद, रूदन, आदिकी अविवेक्ति करता है कभी का हिर्दय जब इन स्वानु भूति से गुजरता है, तभी गीत शब्दों के रूप में पंक्ति बद्ध हो जाते है महादेवी जी की बिरहन भूति अत्यंत उच्च कोट की है इसमें वेदना के जवार में प्रेम का आवेग पीड़ा में विथा की हलचल है धन्यवाद